नहीं अब अभी अपना शुभम भाई आ रहा है गाइस। गुड न्यूज। इतनी देर भाई रुको या चू, तो कल ही सर्विस करवाना था तो इतनी देर रुको या चू भाई। सो हेलो गाइस, कैसे हो आप सब लोग? वो सब बढ़िया हो गए तो गाइस अभी चेक करो भाई, अभी हमारा आज का व्लॉग स्टार्ट हो रहा है भाई गायत्री से। तो अभी हम जा रहे हैं भाई अपने बाइक को सर्विस में छोड़ने के लिए भाई, सिमाड़ा नाका। नहीं यार मज़ा नहीं आ रहा है भाई, बाइक सर्विस में जा रही है, कुछ गलत सा लग रहा है भाई। नहीं अब अभी अपना शुभम भाई आ रहा है गाइस। गुड न्यूज। इस भड़वे से अच्छा तो वो है, उसको सिर्फ कॉल करते ही आ जा शुभम भाई जाना है, चल भाई चल, जा भी जाना हो, पूछने का भी नहीं भाई। और इसके तो कुछ अलग ही भाई वो हरकतें। अरे तेरी बहन की अमन, अरे भाई थोड़ा साइड में चल ले। अरे यार क्या हो रहा है भाई, ट्रैफिक क्यों नहीं, ये फिर से इतना क्रॉस में है ना। ये देखो कैसे निकाले भाई। ऐसा वक्त दो ना गाइस माउंटेन ड्यू पी लेने का। माउंटेन ड्यू डर की माँ की, समझने वाले को इशारा काफी। ये देखो भाई कंस्ट्रक्शन का काम चल रहा है, रोड्स नए बन रहा है। रोड्स नए बन रहे हैं। अरे यार मैं इतना स्लो क्यों चल रहा हूँ? उसके पीछे भी कुछ रीज़न होना चाहिए ना, मैं इतना स्लो क्यों चल रहा हूँ? भाई उसको लगा था इससे आगे निकलेगा। अरे तेरी मासी का अट्ठा मारा, तो कुछ भी नहीं है भाई, पीछे वाले को बोल दी। हम भाई कोई सिग्नल नहीं तोड़ते। ये क्या है? लाइन क्यों लगी है भाई बाहर? अंदर जाने दो। ये मम्मी है भाई, मदर फॉल। अरे यार आधे घंटे से रुकवाया है भाई, तो अरे भाई लाइन में खड़ा उसको तो नहीं खा रही है। कब से खड़े हैं भाई, वेट कर रहे हैं, और आपने सीधा कल का बोल दिया।
लो भाई सब खत्म। अच्छा इतनी देर भाई रुको या चू, तो कल ही सर्विस करवाना था तो इतनी देर रुको या चू भाई। पूरा मेरा दिमाग अभी खराब हो चुका है भाई। अभी भाई मैं ना कल विकी भाई का ब्लॉग देख रहा था भाई। अरे यार इतने स्लो चलते हैं भाई। अरे मेरे भाई उसने कहीं पर भी अपनी बाइक का 60 के ऊपर मीटर का काटा नहीं डाला होगा। 60 के ऊपर कभी भी उसकी बाइक नहीं चलती देखी होगी आपने। 60 70 80 तक होते हैं। पर भाई कभी कभी ना मैं राइड पे जाता हूँ उसके साथ, मुझे मालूम है भाई मेरी गाड़ी पूरी 110 पे होती है ना, फिर भी वो आगे होते, वो भी ऑफ कैमरा में। वो कैमरा में शो ऑफ नहीं करते भाई। विक्की ब्लॉग्स की ऑडियंस हो तो एक बार कमेंट करके बता देना कि भाई मुझे हमें स्पीड दिखाओ भाई। ये सब नॉर्मली चलते हैं वो सब नहीं चाहिए हमें। ये देखो ये कोई हाइपर राइड नहीं है, ये कोई कटिंग नहीं कर रहा हूँ मैं। तो गाइस अभी पहुंच चुके भाई लीन वाले रोड वाली साइड पर। बहुत बदबू आ रही है भाई बाहर। भाई लीन काटते वक्त ना हैंडल इतना भारी हो जाता है ना भाई, कोई मुकाबला ही नहीं है। और फ्रंट ब्रेक मारने पे भाई हैंडल पे क्या वाइब्रेशन आता है भाई साहब। We are normal bikes tomorrow. तो भाई अरे चल ले भाई। ये जो ऐसा सीन होता है ना भाई, ओ भाई साहब गाइस यार मजा आ रहा है भाई आज। तो गाइस अभी हमारा आज का ब्लॉग यहीं से एंड करते हैं। होप आपको ब्लॉग अच्छा लगा होगा। तो मिलते हैं अगले किस वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय बाय एंड 1 सब्सक्राइब 1 लाइक नहीं भूलना भाई।